अच्छा एक कस्टमर हमारे पास आया था, वो कह रहा था भाईजान मैंने ना बड़ी जगह से गाड़ियों को काम करा लिया है, केम गाड़ी डला ली है, तो मेरी गाड़ी का साउंड नहीं हो रहा। तो मैंने आवाज़ चेक की है, तो हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो हम आपको आवाज़ चेक कराते हैं कैसे की आवाज़ है और कैसे कैसे समझ रहे हो ना। तो अच्छा हम गए ढूंढ के आप काम कराया करें। ये बंदे ने अभी मुझे बिल दिखा रहा है 9,000 रुपये बिल का मैंने काम कराया है, तो अभी 10 दिन नहीं हुए। तो देखें केम गाड़ी फिर आवाज़ आ रही है। ये गाड़ी है होंडा 125 है, किक मारे जी। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ये आपने अभी आपको अभी मैंने साउंड सा चेक कराया है 125 का, तो आपने भी बात सुनी कैसी है। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह हम आपको काम करके दिखाएंगे, तो फिर हम आपको उसका साउंड भी चेक कराएंगे। उन्होंने कहा ये बुश लगवाना, ये वाला बुश लगवाना। ये होंडा 125 वही है, उसी केम गाड़ी डालनी थी अभी। ये केम गाड़ी मिस्टर बुशी की, ये डाल दे, इसका गाड़ी का साउंड बहुत अच्छा लगेगा। हो 125 का काम कर दिया है। अब हम इसका साउंड चेक करते हैं जरा। ऐसे ही आप हमारे साथ चलते रहे और नेक्स्ट वीडियो में वहाँ से मिलेंगे।